हिरण ए ये आया बहुत पास ही, थोड़ा वरना सब भाग ही रहे हैं वैसे। ये देखो ये देखो कितना अच्छा लग रहा है घूमते हुए। ये ना रेसिंग करे कौन जीते कौन हारेगा। और कुछ लोग वहाँ सफाई वफाई कर रहे हैं, देखो इनकी सफाई वफाई, नाली वाली सफाई कर रही, सब पानी इकट्ठा करेंगे। देखो आ गए पास, ये देखो ये सारे एक इधर है एक उधर है, पानी के अंदर एक नीचे है एक ऊपर है, उधर नीचे गया हुआ है। आजा। और कौन सा हिरण है मैं एक बार कवर कर लेता हूँ इसमें कौन सा है।